नवरात्रि में खाए जाने वाले क्रिस्पी लच्छा आलू पकौड़ाज आज हम बनाएंगे। इसके लिए आलूओं को आप लंबा लंबा ग्रेट करें, फिर अच्छे से इसको वॉश करने के बाद इसमें डालें हरी मिर्च, अदरक, जीरा, राजगीरा का आटा और नमक। इन सबको अच्छे से कंबाइन करें, पानी हमें इसमें नहीं डालना। अब आप इसको फ्राई करें 3 से 4 मिनट गर्म ऑयल में, ताकि इसमें क्रिस्पी गोल्डन कलर आए। अब हम इसके लिए बनाएंगे बहुत ही मजेदार चटनी। उसके लिए मिक्सर ग्राइंडर में डालें आपके सारे इंग्रेडिएंट्स और इसको स्मूथ होने तक ग्राइंड करें। ये बहुत ही बढ़िया लगते हैं और आप इसे एंजॉय कर सकते हैं इस नवरात्रि पर।